किसी भी तरह की बुराई करवा लो, केंद्र में आपका स्वागत है। मैं किस तरह आपकी सहायता कर सकती हूँ? ये मैडम, ये बुराई करवानी थी हमें। किसकी करवानी है? ये हमारे चाचा की बुराइयां करवानी है। कैसे है चाचा? चाचा तो बहुत अच्छे हैं। कोई बात नहीं, अच्छे बच्चों को बुरा कर देगा, पूरी दुनिया में एक बारी में नाम खराब कर देते हैं हम। अच्छा मैडम, ये सर्विस तो अच्छी है ना आपकी? सर 50 घरों में ना बर्तन बजवा दिए हैं। मैं आपको बताऊं, इतनी मोहब्बत थी ना, इतनी मोहब्बत थी, जब से हमारी सर्विस ली है ना, एक दूसरे का मुंह तक नहीं देखते हैं। अच्छा, ये चाचा वाली सर्विस दे दो आप। सर पैकेज बुक करा लो ना। उसमें क्या होगा? सर चाचा के साथ साथ मासी की बुराई करवा दूंगी, ठीक है? मासी के साथ साथ बुआ की भी बुराई करा दूंगी, और अगर आपके घर में कोई ताई वाई है तो उनकी भी बुराई करा देंगे ना। सारा घर एक दूसरे से नफरत करने लगेगा। और आप चाहो तो प्लैटिनम कर दूं। उसमें क्या होगा? उसमें आपकी भी कर देंगे। सर बस पेमेंट टाइम में कर देना। और पेमेंट टाइम पे नहीं करी तो? आपकी बेटी की शादी की बात चल रही है ना मिश्रा जी से, हाँ जी। ऐसी बुराई करवा दूंगी, ऐसी बुराई मैं दे दूंगा, मैं दे दूंगा।